देखे माशाल्लाह। ये तीन हो गई। और नहीं ये मीठा है चावल। ये बीफ पुलाव है, कितना प्यारा लग रहा है माशाल्लाह। देखें इसमें छोटे छोटे बीफ की बोटियां भी हैं। बीफ है, ये देखें नजर आ रहा है बीफ। सभी जो बना रहा पूछ रहे ये मेरे अखबार में आएगा। वीडियो तो बना रहा। यहाँ भाई लोग बैठ के खा रहे हैं, देखिए माशाल्लाह। यहाँ सब बैठ के खा भी रहे हैं, खाने बैठने का इंतजाम भी है। अस्सलाम वालेकुम भाई। अस्सलाम वालेकुम भाई। ये कौन सी गली है, ये रोड कौन सा ये? दाखाना बाजार है। दाखाना बाजार है। तो अब ये कब से काम कर रहे हैं अभी? ये बीफ पुलाव वाला 2 साल हो गए माशाल्लाह। 2 साल से भाई लोग काम कर रहे हैं। तो कितनी प्यारी बनी हुई है। प्लेट का रेट क्या है? 60 रुपये पाव है। 60 रुपये पाव है। और ये मीठा? ये भी एक ही रेट है, सेम रेट है माशाल्लाह। वो बात है। इसका हम ये देते हैं।
बाहर खत्म। तो जबरदस्त बनी हुई है माशाल्लाह, बहुत प्यारी बनी हुई है। बहुत जायका है इसका।